हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F13 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार जो है सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं है, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इसके अगले पेज में डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है, ठीक है। अब आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो है ना कुछ और भी प्रोसेस करने हैं। देखिए दोस्तों, आपके जो है ना मोबाइल फ़ोन का अगर ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा ना, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपका अगर ब्लूटूथ दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड है तो इसे आपको बंद कर देना है, ठीक है। और आपको ये भी कन्फर्मेशन करना है कि आपके फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, यानी कि फ्लाइट मोड होता है, अगर आपका ये चालू रहेगा तो इससे अभी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको अपने फ्लाइट मोड को भी हटा देना है। अब आपको ये भी चेक करना है कि आपका फ़ोन का जो अगर साइलेंट मोड एक्टिवेट है तो इसे साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा देना है, ठीक है। ये कुछ सेटिंग्स मैंने आपको जो बताई है चालू नहीं होनी चाहिए। अगर ये चालू होगी तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है, ये बंद करके रखनी है सेटिंग। जब आपको ज़रूरत हो तभी चालू करनी है, अदरवाइज़ बंद करके रखनी है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है। होता क्या है ना कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में जो है थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है। आपको उसे हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है ना? इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है? मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उँगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है? इस तरीके का। इसमें आपको ना रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है? देखिए, हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की कमियाँ जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों, आपको आखिरी प्रोसेस करना ये है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेके आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए हैं, सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए, आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।